यहाँ तक पहुँच आए हैं, लेकिन टाइम बहुत ज़्यादा हो चुका है, लेकिन अभी तक हम आग पे काबू नहीं पा सके। अब ये आग का जो रास्ता है वो जो दौर है, ताकि आगे वाली खुश्क चीज़ें आग में ना हो, और पानी वगैरह हमारे पास कुछ भी नहीं है, सत्यानाश हो चुकी है और आग ज़ोर कर रही है। लेकिन हमने ये आगे से इसका रास्ता जो काट दिया, अब यहाँ से आगे आग जो है वो कम हो जाएगी, फिर हम अपनी देसी हथियार से इस पर लाठी चार्ज कर देंगे। और समझ नहीं आती ये लोग क्यों करते हैं। पाँव की हालत ख़राब हो चुकी है और